वित्त मंत्री अरुण जेटली ने अपनी सरकार का पहला संपूर्ण आम बजट 2015-16 पेश किया। इनकम टैक्स विच कोई बदलाव नहीं किया गया। रोजगार बढ़ाने के लिए कारपोरेट टैक्स दर को घट करने की योजना बनाई गई है। कारपोरेट टैक्स दर को अगले 4 साल 30% तो घट करके 25% किया जाएगा। रक्षा के लिए 2.46 लाख करोड़ रुपए रखे गए हैं। इस नाल ही सेहत खेत्र के लिए 33,152 करोड़ रुपए रखे गए हैं। ISM धनबाद नूं IIT दा दर्जा दिता जाएगा। इस दे नाल ही विदेशी निवेश प्रक्रिया नूं आसान करन दी कोशिश की जाएगी। इस अलावा टैक्स फ्री इंटर सरचार्ज कट बांड जारी किए जाएंगे। मनरेगा दे लई 5,000 करोड़ रुपए वधाउण दी कोशिश की जाएगी। बजुर्गों लई वैलफेयर फंड बनेगा। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना शुरू होगी। 1 रुपया प्रति महीने 2 लाख का बीमा मिलेगा। इस नाल ही बैंकिंग दे विच डॉक्टर डाकघरां की भूमिका वधाई जाएगी। वित्त मंत्री ने कहा कि उन्हें सबसिडी नहीं उस च होने वाली गड़बड़ी रोकनी है। किसानों के लिए 8.5 लाख करोड़ रुपए के कर्ज का टीचा रखा गया है। 2022 तक सबनों घर देने का टीचा रखा गया है। Illustratively, action has been taken with regard to allocation of natural resources, financial inclusion, health and hygiene of the common man, girls and their education, employment for the youth, improved and non-adversarial tax administration, effective delivery of benefits, investment and job creation, welfare of labor, agricultural productivity, and increasing farm incomes. Power digital connectivity, skilling our youth, efficient and better work culture in our government, ease of doing business, mainstreaming northeastern states, and reviving our pride in the nation and culture. I am giving the details in an annexure to this speech. Madam Speaker, of the work that we have done, I would like to talk of 3 achievements. As they demonstrate the quality and conviction of our government. One is the success of the Jan Dhan Yojana. Financial inclusion has been talked about for decades now. Who would have thought that in a short span of 100 days, over 12.5 crore families could have been brought into the financial mainstream? The other is coal auctions. Earlier, the states only got benefit of royalty. Now, by transparent auction process, that we are carrying out, the coal-bearing states will be getting several lakhs of crores of rupees, which they can use for the creation of long-awaited community assets and the welfare of their people. The third is Swachh Bharat, which we have been able to transform into a movement to regenerate India. I can speak of, for example, the 50 lakh toilets already constructed in 14-15, And I can assure the members of this August House that we will indeed attain the target of building 6 crore toilets. But Madam, Swachh Bharat is not a program of hygiene and cleanliness, but at a deeper level, a program of preventive health care and building awareness. We have now embarked on 2 more game-changing reforms, GST and what the economic survey has called the JMAM Trinity, Janadhan, Aadhaar, Mobile, to implement the direct transfer of benefits. GST will put in place a state-of-art indirect tax system by 1st April 2016. The JAM Trinity will allow us to transfer benefits in a leakage-proof, well-targeted, cashless manner. Madam Speaker, one of the achievements of my government has been to conquer inflation. This decline, in my view, represents a structural shift. Going forward, we expect the CPI inflation to remain close to 5% by the end of the year. This will allow further easing of monetary policy. To ensure that our victory over inflation is institutionalized and hence continues, we have concluded a monetary policy framework agreement with the Reserve Bank of India, and as I had promised in my budget speech 14-15. किए हैं
और एक विजन डॉक्यूमेंट, मैं समझता हूँ ये प्रैक्टिकल नहीं है। ब्लैक मनी को लेकर भी जो है किस तरीके से आगे ना और उसको लेकर कई सारी चीजें, देखिए ब्लैक मनी का ये तो पहले से चल रहा है, ये प्रणब मुखर्जी साहब भी कोशिश किए, चिदम्बरम साहब भी कोशिश किए, लेकिन उन्होंने ऐसा क्रेडिट ले रहे कि पहले तो 100 दिन में लाने का वायदा किए थे, अब तो 10 महीने गए, अब तो बजट पास होने साल भी चले जाती है। अरे भाई ढोंग ये पिठाने से क्या बोलते हैं वो, आप जोर जोर से बोलने से पैसे नहीं आते, पैसे लाने के लिए जो कोशिश पहले की गवर्नमेंट भी की, आज हम भी वही कर रहे हैं, आप बोल रहे हैं लेकिन उसको जोर जोर से बोल रहे हैं। For accelerated fiscal coordination will surpass. Our government is committed to supporting employment through. Madam Speaker, I rise to present the budget for the of the Union, poverty elimination and economic growth. Of three achievements. केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने आज के लिए कोई नया कानून लाएंगे और लुक ईस्ट, इनका नारा है ना दुनिया में भी और इस देश में भी, लुक ईस्ट, यानी जो पूर्व पूरब है उस तरफ के जो सूबे हैं वो बहुत ही हर तरह से हिंदुस्तान की जो सारे सूबों से जो हालत है उसमें पिछड़े हुए हैं, उसमें तो कोई बहुत बड़ा यानी सिर्फ यानी कह रहे हैं लुक ईस्ट, तो वो तो अभी तक तो इसमें कोई दम निकली नहीं और देश कैसे बन जाएगा। इस बजट में खास करके एग्रीकल्चर के बारे में बहुत सी बातें कही गई लेकिन वो पहले भी कही जाती थी। असली यह है ना कि जो इन्होंने प्रधानमंत्री के नाम से इरिगेशन वाला, उसमें बजट एलोकेशन कितना है, यानी इरिगेशन जो है वो बहुत बड़ा यानी बड़ा हो, बड़ा प्रकल्प हो या छोटा हो या कोई हो, तो वाटर मैनेजमेंट के बारे में तो बहुत कम यहाँ कहा गया है। और एक तरह से जो सोशल स्कीम्स हैं उनमें सब में पैसा घटा है और सबसे बड़ी समस्या है बेकारी यानी अनएम्प्लॉयमेंट की, तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो स्किल डेवलपमेंट करेंगे तो आज शुरू करेंगे तो 15-20 साल बाद एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। आज जो बेकार और बेरोजगार है उनके लिए क्या रोड मैप है उनके पास। आज तो सबसे बड़ी समस्या है कि जो भारतीय भाषा में बच्चे पढ़ते वही सबसे ज़्यादा बेकार और बेरोजगार है, तो उससे डिस्पेरिटी को है ना, पब्लिक स्कूल में या अंग्रेजी स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं उनको रोजगार मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये जो भाषाई स्कूल में बच्चे हैं इनको रोजगार, ये डिस्पेरिटी है, इसको मापने का इसको पाटने का क्या सरकार के पास दृष्टि है। यानी इतना बड़ा मुद्दा सरकार रोजगार के साथ जोड़ती है तो रोजगार किसको, रोजगार तो अंग्रेजी स्कूल अंग्रेजी भाषा में पढ़ने वाले बच्चों को है, लेकिन भारतीय भाषा में जो बच्चे हैं उनके रोजगार का तो स्किल डेवलपमेंट होगा। अब देहात से लेकर अब 70% आबादी कह रहे हैं कि गांव में रहती है, 70% यूथ रहता है, उसको कैसे रोजगार मिलेगा, यानी उसका स्किल डेवलपमेंट कब होगा, कितने साल में होगा, 5-6 साल के बाद तो उसको पढ़ाओगे, और कहाँ है इस तरह के स्कूल और सारे जो संस्था है। लेकिन एक कैबिन हर 5 किलोमीटर के बाद एक स्कूल की व्यवस्था भी होगी। अरे भाई कह रहे हैं वो जो 68 बरस से लोग कह रहे हैं अब 5 किलोमीटर में तो प्राइवेट स्कूल भी खुल गए हैं, सबको मिलाओगे तो 5 किलोमीटर मिल जाएगा आपको,
लेकिन वो कितने सक्षम स्कूल हैं जो सरकारी स्कूल हैं और प्राइवेट स्कूल हैं, एक बड़े पैमाने पर जो सारे देश भर में गांव से लेकर देहात से लेकर कस्बों से लेकर शहर तक एक आंधी एक अंधा अंधी दौड़ शुरू हुई है। अब लोग अपने बच्चों को भारतीय भाषाओं में नहीं पढ़ाना चाह रहे हैं, सब लोग अंग्रेजी स्कूलों के चक्कर में घूम रहे हैं, भले अंग्रेजी पढ़ाओ या मत पढ़ाओ। सर ओवरऑल अगर हम कहें या देखा जाए तो ये बजट आशावादी था निराशावादी था? देखिए इस बजट से जो इनने कहा था उसमें से जमीन पर उतारने का कोई रास्ता इसमें नहीं दिखा है, काले धन का कोई बेकारी बेरोजगारी का कोई मतलब नहीं इसमें निकला, किसानों का जो 8% यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे लिया जा रहा, 52% किसान का तो लिया ही नहीं जा रहा। खबरां दी दुनिया विच आओ साडे नाल कदे भी किते भी जुड़ो, आपा मिलांगे फेसबुक ते, असी दिखांगे यूट्यूब ते, सानू फॉलो करो ट्विटर ते, खबरां नाल जुड़े रहो दिन रात।